क्या आप जानते हैं जापान में जितने तेज भूकंप आते हैं उतने तेज भूकंप दुनिया की कोई भी बिल्डिंग नहीं झेल सकती है। यहाँ 9.1 की तीव्रता वाले भूकंप भी आते हैं। ऐसे में बिल्डिंग की नींव को कितना भी गहरा या मजबूत बनाया जाए लेकिन फिर भी वो गिर जाएगी। तो आखिर फिर जापान इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगों में कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है जिससे वहाँ की बिल्डिंगें कभी नहीं गिरती? चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब हाल ही में तुर्की देश में भूकंप आया था तो वहाँ की बहुत सारी बिल्डिंगें कुछ इस तरह टूटकर नीचे गिरने लगी। भारत में भी भूकंप आने पर करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है, लेकिन जब जापान में भूकंप आता है तो यहाँ की बिल्डिंगें हिलती तक नहीं है। आखिर कैसे? तो दोस्तों, जापान में कुछ इस तरह का अर्थक्वेक प्रूफ बिल्डिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं, जिसमें बिल्डिंग का सबसे नीचे वाला हिस्सा फ्लेक्सिबल बनाया जाता है, जो भूकंप के समय खुद तो हिलता रहता है लेकिन ऊपर से पूरी बिल्डिंग को स्थिर रखता है।